हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। टुडे इज़ द नेक्स्ट डे। कल रात तो हम बहुत मज़ा से इतना जल्दी सो गया, मतलब यूजुअली थोड़ा फ़ोन करके सोते, बट येस्टरडे नाइट थोड़ा सा फ़ोन 5 मिनट करके ही हम सो गया है। सुबह डायरेक्ट अब इसलिए आज इतना जल्दी उठे, हम 6:30 को उठ गया। आज का दिन तो क्या होगा पता नहीं, नथिंग प्लान्ड, लेट्स जस्ट सी हाउ इट गोज़। तो सुबह सुबह मैं आलू चॉप बना रहा हूँ फॉर माय ब्रदर्स टिफ़िन, खुद भी खाएगा। या जैक फ्रूट तो हम पता नहीं सालों साल बाद खा रहा है, बहुत मीठा था ये जैक फ्रूट। हाँ हो गया। हाँ अभी देखो मारो। हम वाल में ही मार रहे। वाओ, वाल में ही लगाए ना। हेलो गाइस, तो अभी मेरा मम्मी का वहाँ से अभी बाज़ार जा रहा है, क्योंकि बाज़ार में मेरा पापा रुक रहे हैं और ये है मेरा भैया। ओह माय गॉड। तो क्या बोलता था, ओ इन लोगों को कुछ फ़ोटो तो खींचना है, पता नहीं किस चीज़ के लिए, कुछ वोटिंग वगैरह के लिए। हम तो 24 ईयर्स हो गया, आज तक वोट नहीं मरे, क्योंकि मेरे पास वोटर आईडी नहीं है। तो हम लोग जा रहे हैं और हम लोग क्या करेगा वहाँ पे पता नहीं, लेकिन आप लोग हम दिखाएगा अगर दिखाने का मूड हुआ तो। वाह, कोई तो पैसा भेजे आपको। तो ठीक है गाइस, अब लोग को मिलती हूँ बाज़ार में। बाय बाय गाइस। वो मेरा पुराना स्कूल है, क्लास 12 मैंने ये स्कूल से पास किया है, जो आप लोगों को दिखाई बिल्कुल भी नहीं दे रहा होगा, लेकिन कोशिश किया है। गाइस पासीघाट मज़ार बोलते थे, बाज़ार का ये देखो, कनॉट प्लेस। चल लगे हमें वो क्या दुकान? हाँ सिक्योरिटी 4 lakhs को यहाँ में दुकान करना चाहते तो कर सकते हैं। वो दिल्ली में भी ऐसा एक जगह है, सिर्फ सफ़ेद इसको कनॉट तो प्लेस पानी है क्या ऐसे करके। हाँ पूरा? हाँ करके वो देखो अब ये है मेरा पापा, तमुल खा जुट बोले रजनीगंधा खा खा के पेन उठा के आए हैं। क्या इंसान लोग फोटो खींच रहे हैं अभी। ओह माय गॉड, मेरा भैया बहुत डरावना दिख रहा है। हम दोनों का अभी आई कार्ड नहीं था, हम दोनों नहीं खींच सकते क्योंकि हम दोनों बच्चे हैं ना। असली का बताओ तो आप क्यों पहन रहे हो उसको? ठीक है, बाल जो काम दिखाई दे रहा है ना। दूसरा लोग को हम वो दिखाने के लिए किया था बर्गर की। प्लीज बेबी, मेरे सब्सक्राइबर लोग सुनने से आपको। तो गाइस अभी हम लोग दही पुचका खाने जा रहे हैं सब लोग। हाय बेबी, बहुत टेस्टी होता है बोले यहाँ का दही पुचका। वाह, ये हम लोग का दही पुचका है। तो गाइस खाते समय तो आप लोग को रिव्यू नहीं दे पाए हैं, क्योंकि खड़ा होके खाना पड़ रहा था। बहुत गंदा था, मत खाओ। बहुत गंदा, इतना टेंगा, दही का स्वीटनेस नहीं हो के कुछ अलग वाला, वेरी गंदा टेस्ट, कभी भी मत खाओ। उसके बाद अभी हम लोग फ़ोटो तो खींच लिया, वो फ़ोटो को अभी हम लोग को कहीं में पहुंचाने जाना है। उसके बाद हम लोग घर जाएगा, चिकन खाएगा आज। फ़ोटो कहाँ गया? आपको दिया है ना, हम झूठ मत बोलो। ओह ये मेरा खैर याद आ गया था। गाइस हम लोग बहुत डरावना वाला रास्ते से जा रहे हैं। जब हम पहले देखा था तब तक तो ये रास्ता नहीं था। हम 7 साल का बाद ये रास्ता में आ रहे हैं और यहाँ रास्ता बन चुका है गाइस। से रास्ता है हम नहीं देखा था, लेकिन हम नहीं जानता था इसको। गाइस हम लोग का रुतुर्बा का घर यहाँ है, जो लोग उन लोग का फैन है यहाँ आ सकते हैं। मजाक के मताओ पुलिस केस कर देगा। हम लोग यहाँ में फ़ोटो लेने आए हैं और रुतुर्बा का घर उधर में है गाइस। मेरा भैया जा रहा है देने के लिए, हम तो नहीं नामेगा, बिकॉज आई डोंट वांट टू इंटरेक्ट विद द पीपल दैट आई डोंट नो। आया बहुत मेरा पेट अजीब सा हो गया, वो खा के हमको गुस्सा लग रहा है। चिकन के लिए जगह भी नहीं बचे। ऐसे क्यों बैठ रहे हैं ना, ये सब देखेगा नहीं करेगा तो वो सफेद वाला को किसी को भी नहीं देगा। गाइस देखो हमको क्या मिला है, 1 2 3 छिंग।
मेरा भाई हमको दिए, देखो इतना प्यारा और ब्लेसेड। इसको तो हम कभी भी नहीं खोलेगा। चिका भी लुक एट दिस ब्रेसलेट। इसका ये जो हुक का उधर में भी एक बटरफ्लाई काइंड ऑफ थिंग है। तो गाइस चिकन बन गया है और हमको मम्मी खिला रहे, देखेगा। आप लोग को ऐसे खिलाते हैं आप लोग को मम्मी। सो दिस इज माय डिनर। मेरा चिकन, चटनी और बॉयल सब्जी। Bon appetit. So I'm just done with my dinner guys and I'm so full. मेरा वो पानी पूरी और दही पुचका and all of it. डिनर भी इतना टेस्टी था विद दैट चटनी। हम तो इतना खा दिया मेरा पेट। तो इसके बाद आज का वीडियो में आपको हम इतना पापा को भी अच्छे से नहीं दिखा पाए बिकॉज हम लोग बाज़ार में ही मिला था एंड उसमें हम तो अभी तक भी इतना वो एक्सपर्ट वाला यूट्यूबर नहीं बनाए कि हम जैसे वीडियो लेके बात करेगा। तो इसलिए दिस फ्राइडे आई विल गो टू माय डैड्स, तो तब हम अच्छे से पापा के साथ व्लॉग करेंगे, ठीक है। तो यही था आज का मेरा वीडियो एंड आई वांट टू थैंक ऑल माय सब्सक्राइबर्स एंड व्यूअर्स, क्योंकि 1 महीना का बाद हम वीडियो डाला, स्टिल आई गॉट 100+ व्यूज़ विदिन 12 आवर्स। तो थैंक यू सो मच। प्लीज़ कीप सपोर्टिंग, कीप वाचिंग। एंड लास्ट टाइम मेरा एक कज़न जो हमको स्पॉन्सर कर दिया था, इसलिए मेरा फॉलोअर्स कम होने से भी हम भी उसको स्पॉन्सर कर दे रहे हैं। आप लोग भी देख दो। रिजा जी सॉरी, जेड है ना, रुको हमको क्या हो रहा है, रिजा ज़िरदो है। हाँ, RIZAZIRDO, रिजा ज़िरदो बोल के है उसका यूट्यूब, उस इंस्टाग्राम भी है। सो सपोर्ट हिम। वो जिम वगैरह वाला बहुत वो करता है। मेरा अगर दोस्त लोग जिसको थोड़ा इन्फ्लुएंस्ड होने मन है तो उन लोग देखना मेरा भैया का वीडियो। गुड नाइट, स्लीप टाइट, बाय बाय एंड मेरा नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करना।